हेलो अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू एंड अदर व्लॉग। आज जोन सा हम आपको तोतों का दिखाने वाले हैं। ठीक है, हम जोन से काठों की भी जोड़ी लेके आए हैं। ठीक है, साथ हमारे पुराने तोते भी हैं। चेक करें हमारे जोन से ये नए पेयर लेके आए हैं हम लोग। बेटे ये हमारी तोती टेम है। ठीक है, चेक करें ये साथ ही हमारे पुराने वाले वही तोते हैं राह। बेटे असल में ये जौन से हमारे तोते हैं, ये हमारे तोते क्या कहते हैं, हमने अपने किसी पापा ने दोस्त ने दिए हुए थे। ठीक है, तो फिर हम उनसे वापस ले, जब उसने बच्चे वगैरह दिए। ठीक है, तो फिर हम ले आए वापस। ठीक है, हाँ बेटा ओए खप ना डालो। अब इन्होंने शोर डाल दिया। ठीक है, मैं आया ना, असल में ना ज़ाहिर बात है, ज़्यादा टाइम मेरे साथ ही गुजरता था। ठीक है, दाना पानी करना है, हर चीज़ करना है इनका। वो तक ये फिर मेरे पास ही जब भी मैं आता नहीं तब बोल रहे होते हैं। अच्छा भाई चुप कर जाओ। ठीक है, तो आपको मैंने क्या कहते हैं अपने तोतों का वैसे विज़िट करा दी, दिखा दी आपको मैंने तोते। ठीक है, और जौन सा हमारा व्लॉग है आज के लिए इतना हमारा काफ़ी है। ठीक है, क्योंकि आज आप लोगों को मैंने तोते वगैरह दिखाने थे बस। तो व्लॉग को आज इधर ही एंड करते हैं। ओके, अल्लाह हाफिज़।